राम राम सर ने मैं उतार गया कुसुम गोयत और आगे हूँ लेकर ना मौसम की खबर। मौसम की खबर में मैं तार लग बताऊं तो भाई मौसम का देखो वैसे तो कोई भरोसा ना होता राम का, कोड पे बरस जावे, कोड पे ना बरसावे, कोड पे गर्मी हो जावे, कोड पे ठंड हो जावे, लेकिन फिर भी अपना जो मौसम विभाग है ना वो थोड़ा बहुत अनुमान लगा ले है कि भाई आने वाला टाइम में मौसम किसा रहेगा और उसे का अनुसार मैं तार लग बताऊ हूँ। वो देखो भाई राम भरोसे की भाई बारिश होवे है या नहीं होती, थोड़ा बहुत जो अनुमान है वो मैं तार लग बता दूं कि भाई आज कड़ी कड़ी जिला में मौसम का मिजाज हरियाणा की मैं बात करूं बदलने वाला है। वो नू की भाई कितिया कितिया बादल वाई छाने तय गर्मी तय राहत मिल सका है कई जिला में लोगों ने, और साथ के साथ 2 जुलाई की रात तय मौसम बदल जाएगा, कई जिला में हल्की तय मध्यम बारिश हो सका है। तो 2 जुलाई ने मानसूनी टर्फ रेखा थोड़ी सी नीचे आने की संभावना ने देखते हुए राज्य की विशेषकर उत्तरी क्षेत्र के जिला जो यमुनानगर, अंबाला, पंचकुला, चंडीगढ़, कुरुक्षेत्र, करनाल और आसपास के क्षेत्र में 2 जुलाई देर रात तक 4 जुलाई के बीच कड़ी कड़ी हल्की बारिश होने और राज्य के अन्य क्षेत्र में आंशिक बादल और कुछ एक स्थान पर छिटपिट बूंदाबांदी होने की संभावना है, जिसके बाद दिन के तापमान में इसकी गिरावट संभावित हो सका है। तो भाई आगे की मैं बात करूं तो राजस्थान के भी कुछ हिस्से में चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है, जो वो भी थोड़ी बहुत बूंदाबांदी आ सका है और अगले 24 घंटे के दौरान देश भर में हुए मौसमी हलचल पिछले 24 घंटे के दौरान सिक्किम, उप हिमालयी, पश्चिमी बंगाल, पूर्वोत्तर बिहार, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और आंतरिक तमिलनाडु और दक्षिण पश्चिम मध्य प्रदेश के कुछ हिस्से में हल्की तय मध्यम बारिश के साथ साथ 1-2 स्थानों पर भारी बारिश आ सके से। तो 2 तारीख से 4 तारीख लग बिहार, झारखंड, उत्तराखंड, केरल और हरियाणा के कुछ जिले में बारिश हो सका है कितिया कितिया। हालांकि मौसम ठंडा बताया गया है, 2-3 दिन का अंदर हो सका है, उसके बाद मौसम किसा होगा उस खातर हमारे गला बने रहियो। मौसम की जानकारी न्यू तक देन दे रवांगे, तब तक के लिए राम राम।